हाँ जी बोलिए। आई जस्ट आंसर दैट क्वेश्चन बट वंस अगेन आई थिंक इट्स अ ग्रेट इवेंट टू बी पार्ट ऑफ बिकॉज रॉर इज राइज ऑफ अ रियल्टर. इट वॉज ऑर्गेनाइज बाय रीक एंड आई रियली अप्रिशिएट दैट दे हैव ऑर्गेनाइज्ड इट बिकॉज इट इज फॉर द वुमेन रियल्टर्स. व्हेन दिस गाइज केम, जब ये लोग इस इवेंट के लिए मेरे पास आए, आई थॉट इट वॉज स्पेक्टेक्युलर. मुझे पता नहीं था कि इतने वुमेन रियल्टर्स हैं हमारे देश में. So it was something that I learned and I thought it was amazing to see that and I wanted to meet the women realtors. So totally excited about it. Basically the RAR is rise of a realtor. The concept is rise of a realtor. As a broker, as a channel partner, we know how we struggle and now we want to rise as an industry. And we have taken this initiative to be a women centric event. So we called Sonali Bendre. We all know her story, how she fought from the cancer. It was very motivational. That is how we bring Sonali Bendre in. For RIC, Real Estate Agents Association of Kandivali, it's a first event under the NAR, National Association of Realtors. National Association of Realtors is doing this event since long time. First of all, my name is Mehul Dinesh Vitlani and I am the current president of Real Estate Agents Association of Kandivali, which is known as RIC Mumbai. RIC Mumbai is part of NAR India, in which there are 43 associations across 29 cities and 16 states of India. NAR India is also affiliated with NAR USA. There was a convention happening at the US on 14th of November this year, but people have still traveled to US and again back to Mumbai for the RAR. So definitely this is a very good event which we are facing right now, which we are enjoying right now, with Mr. Jakshay Shah and Sonali Bendre, two motivational speakers, have already done their job and motivated around 964 people sitting in the crowd, and we are still waiting for two better and better, Mr. Sanjay Rawal and Mr. Vivek Bindra from the Bada Business. Two more speakers are coming and three panels are going on today. First half, there is one panel, and after the lunch session, there are two big panels. Please attend the panels if you are here, and if not, follow us on Google or YouTube or Facebook. You will get a link for the event even after the post event. Thank you. I could hear you. Sorry, can you come again? Hi, guys. I'm Amit Chopra from Goa. What's? You want me to start again? Door band rakhenge to itna nahi. Udhar ka khul gaya. Okay. Hi, I'm Amit Chopra from Goa. I'm the chairman of Goa Association of Realtors and the President-elect of NAR India. I'm so proud to be here at RAR. I don't think you guys can hear me properly, but still, thanks a lot for taking out time. Any questions you can ask me? See, this event spreads awareness, firstly. कि हमारा धंधा खाली वो नहीं है कि जो traditional समझते थे ना कि एक अंगूठा जहाँ broker होता था वो खाली एक card छापता था, number लेता था और काम करता था. A realtor is much beyond that. आपको knowledge चाहिए, आपको domain knowledge चाहिए. खाली ये नहीं कि इस area में क्या rate चल रहे हैं, आपको हर rules, regulations, the सरकारी नियम क्या है जमीन के, आपके what are the you know regulations pertaining to development, क्या कितने floor allowed हैं, कितने नहीं हैं, आप क्या बेच रहे हो उसके बारे में आपको हर चीज जानना चाहिए. People come to us not for you know just कि मेरे को एक फ्लैट दिला दो या मेरे को एक क्या कहते हैं फ्लैट किराए पे चाहिए, बट टू गेट इन्वेस्टमेंट एडवाइस. और हमारा बिजनेस, लोग ये सोचते हैं रियल एस्टेट बेचना है, वो नहीं. हमारा एक्चुअल बिजनेस है टू गिव इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज अबाउट प्रोजेक्ट्स, ताकि वो अपनी लाइफ की सेविंग्स को प्रॉपरली इन्वेस्ट कर सकें और कमा सकें. ऐसे इवेंट्स नॉलेज बढ़ाते हैं, आपकी अवेयरनेस बढ़ाते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं, इंट्रैक्शन होते हैं एंड नेटवर्किंग होती है. प्राइमरली ये सारी चीजें ये भी बताती हैं कि द इंडस्ट्री इज इवॉल्व्ड, बहुत आगे निकल चुकी है इन सारी चीजों से और इट इज इवॉल्विंग डे ऑन डे. मैं 32 इयर्स पहले जब शुरू करा था द इंडस्ट्री वॉज वेरी डिफरेंट. फॉर मी टू एक्सेप्ट डिजिटलाइजेशन एंड द इंडस्ट्री वॉज अ ह्यूज जंप. सो बहुत सारी चेंजेस लाते हैं एंड सच इवेंट्स रोर बेसिकली राइज ऑफ अ रियल्टर है. इन इंडियाज इकोनॉमी इफ इट इज टू रीच 10 मिलियन by the what was projected by Jakshay ji,
रियल एस्टेट इंडस्ट्री विल प्ले द प्राइमरी रोल. उन्होंने 4 trillion बोला है. बींग मॉडेस्ट अबाउट इट, फैक्ट इज विद द एलाइड इंडस्ट्री इवन टूडे वी आर 46% ऑफ द GDP. मेरा नाम हितेश काकू है. मैं रियल एस्टेट एजेंट एसोसिएशन ऑफ कांदिवली रीक का सेक्रेटरी हूं. रियल एस्टेट एजेंट एसोसिएशन ऑफ कांदिवली होस्टेड बाय रॉर राइज ऑफ अ रियल्टर सपोर्टेड बाय NAR इंडिया नेशनल एसोसिएशन ऑफ रियल्टर. आज ये 21 नवंबर 2023 सारा शहर में जो इवेंट हो रहा है रॉर राइज ऑफ अ रियल्टर जो बेसिकली वुमन सेंट्रिक पे है, महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए और इस रियल्टी के सेक्टर में काफ़ी सारी जो भी कठिनाइयां जी पहले आई थी वो रेरा ने भी खत्म कर दी है और अब इसका जो फायदा है वो सारे डेवलपर्स को और सारे रियल्टर चैनल पार्टनर्स को भी मिल रहा है. महिलाओं के लिए इसमें एक काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है कि जो भी नई महिलाएं है उनको इस इवेंट में शामिल होकर इस रियल्टी सेक्टर में शामिल होने के लिए हम लोग न्योता दे रहे हैं. तो मेरे हिसाब से ये सब महिलाएं जो हमारे बिजनेस में आ सकती है सेफ्टी के साथ, कोई भी इश्यू कोई भी प्रॉब्लम नहीं है. जैसे कि सोनाली बेंद्रे जी ने कहा कि महिलाएं सब कुछ कर सकती है, मल्टीटास्किंग भी है, तो ये रियल एस्टेट सेक्टर में भी आ सकती है. तो मेरी अपील है सबसे सभी महिलाओं से कि आप भी इस सेक्टर में जुड़िए और अपने फैमिली की और सबकी विशेष सबका विजन पूरा कीजिए. मितेश विशा और मैं सुरभि कंस्ट्रक्शन का फाउंडर हूँ. मेरे कलीग या मेरे पार्टनर जो डायरेक्टर या जो भी बोलो तेज शाह केविन शाह और हम लोग लास्ट ऑलमोस्ट 23 इयर्स से ये फील्ड में है और रिक के अंदर हमने ये साल एज ए सिल्वर स्पॉन्सरशिप दी हुई है. बहुत अच्छी तरह से उन्होंने अरेंजमेंट की हुई है और बहुत अच्छी तरह से उन्होंने हम लोगों को प्रेजेंट भी किया और आगे हमको कैसे बढ़ना और क्या करना है ये हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट होके लोगों को साथ कनेक्ट होके हमारा बिजनेस हम आगे कैसे बढ़ा सकते हैं वो बिजनेस को, इसीलिए हम इस तरह से यहाँ पे ज्वाइन हुए हैं. मैं चाहूँगा थोड़ा बहुत हमारा जो यंग ब्लड है तेज शाह वो कुछ इस बारे में कहें. इट वॉज अ नाइस एक्सपीरियंस फॉर मी, इट वॉज फर्स्ट टाइम फॉर मी एंड मेरे लिए कुछ मोटिव एंड कुछ सीखने को मिल रहा है ग्रोइंग फॉर फ्यूचर के लिए भी एंड एक्सपीरियंस वॉज एंड गुड विथ रोर एंड फर्दर इट या इट्स अ गुड एक्सपीरियंस. कुछ नया सीखने मिल रहा है, लोगों को जानने मिल रहा है, नई स्ट्रेटेजीज है, नए पैनल्स है और कैसे आगे बढ़े, कैसे काम करे और कैसे मिलके काम करे वो सीखने मिल रहा है. इट्स अ गुड एक्सपीरियंस. थैंक यू सो मच. सो हाय गाइस, माय नेम इज करण मोदी. आई एम द चीफ सेल्स ऑफिसर एंड को फाउंडर फॉर डेम इंफ्रा एंड ही इज देवेश मित्तल. ही इज माय पार्टनर एंड को फाउंडर इन डेम इंफ्रा. ही टेक्स केयर ऑफ ऑपरेशन एंड बिजनेस डेवलपमेंट आर कंपनी. बेसिकली डेम इंफ्रा इज slightly a new company. We are 4 years old company, but we have been in this industry for more than 25 years. Earlier we used to operate in the name of Riddhi Siddhi Developers and then we have reformed our company with certain new ideas and now we operate in the name of Dem Infra and under the umbrella of Dem Infra we have 6 ongoing projects currently. Like Karan just mentioned, I am Devesh Mittal from Dem Infra. I am one of the directors here. I handle operations and business development. This event for us has been an important partnership. The channel partners are probably the most important source of our sales that is there even in the world of digital marketing today. And so this partnership we hope goes a long way. And so we are here to support them and cheer them on. These people are our extended families and they are part of our companies in certain way. Yeah. शुरू कर रहे हो. सबको नमस्कार, मेरा नाम शिव कुमार है. मैं NAR इंडिया का प्रेसिडेंट हूं और ये हमारी वीक कांदिवली ने जो इवेंट किया है राइज ऑफ रियल्टर रोड, दिस इज एन इवेंट फॉर ऑल रियल्टर्स टू राइज.
हमने हमारी स्पीच में भी बोला था कि जो शेयर की गर्जन होती है वो 8 किलोमीटर तक पहुंचती है, और भारत की जो रियल एस्टेट का शान है उसको पूरे भारत और भारत के बाहर लेके आने का एक इवेंट है जहाँ पे ज्ञान और बिजनेस दोनों की बांट होती है. तो दिस इज अ ग्रेट इवेंट फॉर ऑल रियल्टर्स टू पार्टिसिपेट एंड देन लर्न नेटवर्क एंड टेक इट फॉरवर्ड. सो थैंक यू एवरीबॉडी फॉर पार्टिसिपेटिंग इन लार्ज नंबर्स, एंड आप सबको मेरा धन्यवाद. थैंक यू.